बग उद्धार करने अग्निशम विभाग कसरत दीर्घ 4 घंटा पर उद्धार है बग। 3 दिन धरी गछरे छंदी हुई रही बग। कॉलोनी लोकों सहायता रे बग उद्धार। आज भी बंची रही मानविकता। बग को उद्धार करने लगी पड़े अग्निशम विभाग सह कॉलोनी बासिंदा। दीर्घ 4 घंटा कसरत करने पर गछरु बग को उद्धार करिछि अग्निशम विभाग। हाँ दर्शक बंधु, कथाटा शुणिला परे आपण मानंकु आश्चर्य लागिपारे, किंतु कथाटी सत। राजधानी भुवनेश्वर नयापल्ली देवराई कॉलेज सम्मुखरे थिबा एक नड़िया गछरे 3 दिन धरी एक बग पक्षी गछरे ओहଳି रहिथिला। बग उड़ीबाकू जेते चेष्टा करुथिले मध्य उड़ी पारु नथिला। एहाकू देखि नयापल्ली कॉलोनी बासिंदा और बजार बासिंदा अग्निशम विभाग को खबर देथिले। खबर पाई अग्निशम विभाग घटनास्थल रे पहुंची बग को उद्धार करबाकू उद्यम आरंभ करथिले। झिपिझिपि वर्षा संगकू किटिमिटी अंधार रे आरंभ करथिले ऑपरेशन। गछरे सीढ़ी लगाई उपरकू चढ़ीथिले अग्निशम विभाग कर्मचारी। दीर्घ समय पर गछरु बग को उद्धार करा जायतिला। बग गोड़े कहीं जणे एक रस्सी बांधी देथिबा फଳରେ बगटी गछरे छंदी होई जायतिला। से जेते चेष्टा करथिले मध्य बाहरी पाइ नथिला। अग्निशम विभाग उद्यम रे बगटी नुआ जीवन पाइथिबा नयापल्ली बासिंदा कहिसंती। उद्धार परे बगर बाम गोड़टी भांगी जाइथिबा देखिबाकू मिलिथिबा बेले ताकू चिकित्सा करी वन विभाग को हस्तांतर करथिबा जणा पड़िछि। ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज 95 ओडिया। देश विदेश कोण अनुकोण टेक्निक खबर देखंतु आम सह यूट्यूब, फेसबुक और इंस्टाग्राम रे आमको देखंतु। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करने को आद्यम भूलंतुनि।